सवाल है दोस्तों 78 डिग्री 36 मिनट का अनुपूरक कोण कितना होता है। तो दोस्तों अनुपूरक कोण को संपूरक कोण भी कहते हैं। तो संपूरक कोण निकालने के लिए क्या करते हैं, 180 डिग्री में दिए गए कोण को घटा देते हैं। तो दोस्तों 180 डिग्री 00 मिनट लिखेंगे, इसमें 78 डिग्री 36 मिनट को घटा देंगे। तो दोस्तों 0 में से 36 नहीं घटेगा, इससे 1 डिग्री उधार लेगा तो यहाँ हो जाएगा 60 मिनट। 60 मिनट में 36 मिनट घटाएंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, 24 मिनट हो जाएगा। यहाँ पर 1 डिग्री कम बचेगा, यहाँ बचेगा 179 डिग्री बचेगा। अब दोस्तों 179 डिग्री में 78 डिग्री घटाएंगे कितना आ जाएगा, 101 डिग्री आ जाएगा। तो 101 डिग्री 24 मिनट इसका सही उत्तर हो जाएगा।